हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी। तो आज के वीडियो का हमारा टॉपिक है नवोदय विद्यालय समिति जेएसए की टाइपिंग टेस्ट के बारे में। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लें और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा कैंडिडेट को इन्फॉर्मेशन मिल सके। तो आइए शुरू करते हैं। गाइस, जो आपका टाइपिंग टेस्ट होने वाला है जेएसए में, वो सीबीटी की मेरिट के बाद होगा। अगर आप सीबीटी एग्ज़ाम क्लियर करते हैं तो सेकंड ईयर में आपका टाइपिंग टेस्ट होगा, जो कि दो लैंग्वेज में होगा, इंग्लिश और हिंदी। तो अगर आप इंग्लिश को ऑप्ट करते हैं या इंग्लिश से टाइपिंग करते हैं तो आपको 30 वर्ड पर मिनट की स्पीड से आपको टाइपिंग करनी होगी, तभी आप टाइपिंग टेस्ट में क्वालिफाई हो पाएंगे। इसके अलावा अगर आप इंग्लिश के अलावा हिंदी करते हैं तो हिंदी में आपको चाहिए 25 वर्ड पर मिनट की स्पीड क्वालिफाई होने के लिए। तो गाइज, अब कन्फ्यूजन ये भी है कि बैक स्पेस काम करेगा या नहीं। तो मैं आपको बता दूं, बैक स्पेस प्रॉपर काम करता है। बैक स्पेस को लॉक नहीं किया जाता है टाइपिंग टेस्ट में। और जो आपका सेंटर होगा, मैंने पिछले वीडियो में कई लोगों ने कमेंट किया है कि सेंटर कहाँ देता है टाइपिंग टेस्ट का। तो मेरा जो सेंटर हुआ था तो वो दिल्ली में दिया था उसने, और जो मेरा फाइनल डीवी हुआ था वो नोएडा में हुआ था। तो अब इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि या तो दिल्ली में होगा या किसी बड़ी सिटी में होगा। जैसे एमपी में भोपाल में हो सकता है, उत्तर प्रदेश में लखनऊ में हो सकता है, और या फिर नोएडा में भी हो सकता है, यूपी में ही एनसीआर में कहीं भी हो सकता है आपका। तो उसकी टेंशन आप मत लीजिए, अभी तो काफ़ी दूर है वो। पहले आप सीवीटी की तैयारी करें, फिर और साथ में आप अब सीवीटी की तैयारी करने के साथ साथ आप टाइपिंग टेस्ट की भी प्रैक्टिस करना चालू कर दें। क्योंकि अभी आप जैसे आधा घंटा भी करते हैं, जैसे आपने इंग्लिश ऑप्ट किया है या हिंदी ऑप्ट किया, तो आधे आधे घंटे की प्रैक्टिस करना चालू कर दें। क्योंकि सीवीटी होने के 2 महीने के बाद आपका टाइपिंग टेस्ट होगा। क्योंकि सीवीटी होने के 2 महीने के अंदर अंदर ही रिजल्ट घोषित कर दिया जाएगा। तो आपको सीवीटी की प्रैक्टिस करने के साथ साथ ही टाइपिंग टेस्ट की भी प्रैक्टिस करनी होती है। तो अब किस सॉफ्टवेयर में आपको टाइपिंग करना है ये भी मैं बता देता हूँ। जैसे मैं जो करता था वो मैंने JR टाइपिंग ट्यूटर पे हिंदी और इंग्लिश दोनों टाइपिंग सीखी है, और साथ में एग्ज़ाम के लिए नवोदय जेएसए के लिए भी मैंने उसी में प्रैक्टिस की है। तो अगर आप भी करना चाहें तो जेएसए के लिए आप JR टाइपिंग ट्यूटर पर ही प्रैक्टिस कर सकते हैं, वो इनफ है। इसके अलावा अगर आप ऑनलाइन टाइपिंग करना चाहते हैं तो बाबा टाइपिंग एक वेबसाइट है, आप उस पर भी प्रैक्टिस कर सकते हैं। उसमें भी हिंदी और इंग्लिश दोनों फॉन्ट अवेलेबल हैं। और इसके अलावा अगर कोई ये बोले कि वर्ड में या किसी ऑफलाइन सॉफ्टवेयर में हमको करना है टाइपिंग, तो गैस कोई मतलब नहीं होता है। आपको अगर ऑफलाइन सॉफ्टवेयर में करेंगे तो कोई मतलब नहीं निकलेगा। MS वर्ड में टाइप करने का कोई अर्थ नहीं होगा, क्योंकि उससे आपको कोई बेनिफिट नहीं मिलने वाला। आप या तो JR टाइपिंग ट्यूटर पर करिए, या ऑनलाइन टाइपिंग बाबा पर करिए, या फिर किसी ऐसे सॉफ्टवेयर में करिए जो आपको स्पीड और टाइम की लिमिट बताकर चले। मतलब आपको स्पीड भी दिखे अपनी कितनी स्पीड आ रही है, और जो आपका टाइमिंग है 10 मिनट का वो सेट करके रखिए। तभी आप प्रैक्टिस कर पाएंगे और आप जान पाएंगे कि हमारी स्पीड कितनी आ रही है, हमारी एक्यूरेसी कितनी आ रही है। तो हमें और कितना तैयारी करना है, कितना टाइम देना है टाइपिंग के लिए। तो अब इसके अलावा अगर इरर की बात करें, एक्यूरेसी की बात करें, तो आपको 5% इरर अलाउ होती हैं। अगर आप 5% इरर करोगे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा आपकी स्पीड पे। और अगर आप इससे ज़्यादा इरर करते हो, एक्यूरेसी आपकी 95 से कम होती है, तो आपकी टाइपिंग स्पीड पर भी फ़र्क पड़ेगा। और सबसे बड़ी बात देखिए, नॉर्मल सी चीज़ है कि अगर आप गलतियाँ ज़्यादा करोगे तो आपकी स्पीड ऑटोमेटिकली कम हो जाएगी। क्योंकि जो काउंटिंग होगी 30 वर्ड पर मिनट या 25 वर्ड पर मिनट की, वो राइट वर्ड पर होती है। सही शब्द आपने कितने टाइप किए हैं उस चीज़ पर आपकी जो काउंटिंग होती है, और गलत शब्दों को छोड़ दिया जाता है। तो अगर आप गलत ज़्यादा टाइप करोगे तो आपकी स्पीड ऑलरेडी कम हो जाएगी। तो गाइज, इंग्लिश में आपको 30 वर्ड पर मिनट मिनिमम करने हैं, और हिंदी में करने 25 वर्ड पर मिनट मिनिमम करने हैं। और अगर हिंदी की फ़ॉन्ट की बात की जाए तो हिंदी में जो फ़ॉन्ट है आपका इनस्क्रिप्ट रहेगा। इनस्क्रिप्ट फ़ॉन्ट में आपको टाइपिंग करनी पड़ेगी वहाँ, इसलिए जो हिंदी वाले कैंडिडेट हैं वो इनस्क्रिप्ट फ़ॉन्ट की तैयारी करना चालू कर दें। कम से कम 5 वर्ड पर मिनट स्पीड आपकी ज़्यादा होनी चाहिए घर में।
प्रैक्टिस करते टाइम, तभी आप वहाँ टाइपिंग निकाल पाएंगे। हालांकि जो टाइपिंग मेथड होता है वो ज़्यादा टफ नहीं होता है, बट क्या वहाँ थोड़ा प्रेशराइज रहता है कैंडिडेट या बच्चा, पेपर देते टाइम एग्ज़ाम का प्रेशर होता है उसके ऊपर। तो 2-4 वर्ड अगर हम प्लस में लेकर चलेंगे तो हमें वही बेनिफिट होगा। और इसके अलावा जो पैराग्राफ आते हैं बहुत इजी होते हैं, लेंदी वर्ड नहीं होते हैं, सरल पैराग्राफ ही होता है टाइपिंग टेस्ट में। तो आप अगर यहाँ से 5 वर्ड पर मिनट का मार्जिन लेके चल रहे हो ज़्यादा का, तो आप आराम से अपना टाइपिंग टेस्ट पास कर जाओगे। और इसके अलावा अगर कोई और डाउट होता है आपको टाइपिंग के लिए तो आप कमेंट करके बताइए, या टेलीग्राम का जो लिंक मैंने दिया हुआ है कमेंट में मैं पिन कर दूंगा, उस पर आप मैसेज करिए, ग्रुप में जुड़ के आप मैसेज करिए, मैं सारे डाउट क्लियर करूंगा। इसके अलावा मेरा व्हाट्सएप ग्रुप का भी मैंने दिया हुआ है लिंक, उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं आप, डायरेक्ट मुझे व्हाट्सएप भी कर सकते हैं।